अरे बाप रे बाप, ये पागल बच्ची अपने फोन के सामने चिकन को रखकर कुछ ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये बच्ची चिकन पर से चल रही है। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों, ये पापा की परी भी अपने फोन के सामने अंडे को रखकर कुछ ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़की अंडे को अपने सर से फोड़ रही है। मतलब ऑसम यार। और अब दोस्तों, ये पागल लोग भी अपने फोन के सामने बिच्छू को रखकर कुछ ऐसा करने लगते हैं जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। पर उससे पहले यह वीडियो खूबसूरत खूबसूरत लड़कियों का होता था तो आप लोग तो भर भर के लाइक करते थे। तो आज मैं देखता हूँ अपनी प्यारी सी माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक एक सब्सक्राइब करता है और साथ ही कमेंट में आई लव यू मॉम डैड लिखता है। और जो लोग अपने माँ की इज्जत नहीं करते वह कृपया इस वीडियो से दूरी रहे। और अंत में ये लोग फोन के सामने कुछ ऐसा करने लगते हैं जैसे मानो ये लोग बिच्छू से बच रहे। मतलब अमेजिंग यार।